अगर फिर से स्वागत मैंने यूट्यूब चैनल में। तो मैं आज बताने वाला हूँ फ़ोन की रिंगटोन कैसे चेंज कर किया जाती है। इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो मैं क्या, तुम्हारे फ़ोन के कंट्रोल्स में जाना है, मुझे फ़ोन करते वहाँ से कंट्रोल्स में जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। ऊपर ऊपर थ्री डॉट में आइकन होगा, उस पर तुम्हें क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद सेटिंग होगा, उस पर तुम्हें क्लिक करना है। सेटिंग होने के बाद कुछ अलग होती है हमारे सीओ में, और नीचे तुम्हें कॉल एंट्रेंस एंड रिंगटोन्स ये ऑप्शन होगा, उस ऑप्शन पे तुम्हें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद रिंगटोन्स ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, और तुम्हारे फ़ोन की जितनी रिंगटोन है कंपनी की उतनी रिंगटोन आ जाएंगी। और हमारी वो सेट करनी, उस लगानी है, उस रिंगटोन को सेट करके तुम्हें बैक आ जाए। तुमने पूरा वीडियो देखा पर लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लो अभी।